मेरे सामने हुण समाप्ति हो चुकी है। सो नूनी वीर नूं बेनती है कि सरदार संतोख सिंह जी हुणां वल्लों कि 500 रुपया किहड़ी टीम दे वास्ते सी? हाँ जी सारी टीम नूं। नूनी जी पैसे पहुंचा जी दस दिओ माड़ा जिहा। हाँ जी विसला ते टाइमर जिहड़े ने वो कृपा करके सारे आप इकट्ठे कर लिए। विसला ते जिहड़े टाइमर ने सो हुण मैच समाप्त हो चुके हैं। सो बड़ी मेहरबानी सारे सत्कारयोग वीरां दे संयोग दे नाल एनआर वीरां दे संयोग दे नाल। हाँ जी रणवीर सिंह दे कोल विसला ते टाइमर पहुंचा दिते जाण जी। हाँ जी बाबा जी नूं बेनती है कि सिर्फ 2-3 मिनट साडे कोल रुक जाण, उस तो बाद इजाजत दी जाएगी क्योंकि थोड़े नाम बाकी ने। सो महापुरुषों के अगे बेनती है हथ बन के कि सिर्फ 2-3 मिनट का समा सानू होर दिता जाए, उस तो बाद रवानगी होगी। सो संत महापुरुष संत बाबा दया सिंह जी टाली साहब वालियां नू हाथ जोड़ के प्रबंधक कमेटी के वल्लों ये बेनती है जी। हाँ जी इंद्रजीत सिंह जी खैरा साहब हुण अगली कार्रवाई जिहड़ी आपां ओह साझी कर देंगे जी। सरदार बलजीत सिंह जी ढिल्लों साहब सरपंच साहब उन्हां नाल साडी प्रबंधक कमेटी ते ग्राम पंचायत हुण इनाम आपां दे दिए जी। बड़ी मेहरबानी जी। मनजिंदर सिंह ढोलकी जी। हाँ जी फर्स्ट प्राइज बलेरखानपुर की टीम, सेकंड प्राइज मलसियां की टीम। हाँ जी जो मैच जी समाप्त हो चुकी है। फर्स्ट टीम बलेरखानपुर की, सेकंड टीम मलसियां की टीम। सो मान सत्कार जिहड़े हुण आपां जरूर दे दीए क्योंकि हनेरा भी बहुत हो चुका है ते दर्शक वीरां ने हुण अपने घरां नूं चाले भी पाउणे ने। सो ये सारे साडे वीरां नूं बेनती हथ बन के जी। हाँ जी बलेरखानपुर की सारी टीम जी फर्स्ट प्राइज, उस तो बाद सेकंड जिहड़ा प्राइज है वो मलसियां की टीम नूं दिता जाएगा। पंडित जीवन कुमार जी आओ तुसीं भी लागे क्योंकि बहुत साडे सारे नगर का बड़ा संयोग है। महापुरुषों की देख रेख हेठ और एनआर वीरां के संयोग नाल जो बड़ा सेवा कबड्डी कप आपां जे समाप्त कर रहे हैं। सेकंड टीम मलसियां की टीम, सेकंड टीम मलसियां, फर्स्ट प्राइज बलेरखानपुर। हाँ जी सरपंच साहब ग्राम पंचायत और पिंड दे। हाँ जी सरपंच साहब, मेंबर पंचायत साहब और सारे बाबा लखो स्पोर्ट्स क्लब की टीम बाबा जी मैंने ऐसी कसे योगे नहीं और सो इनामां दी वंड जिहड़ी सी बाबा जी संत दया सिंह जी हुणां ने अपने कर कमलों दे नाल कर दित्ती है। ते भाजी हुण थोड़ा समा ज्यादा हो गया सी। बाबा जी ने कि बेनती कर ली सी फाइनल मैच देख के जावांगे ते गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ते समूह ग्राम पंचायत जी हुण फाइनल मैच ते सेकंड मैच नूं सो बेनती है सारे नगर दे वल्लों कि साडे नगर नूं चाहे लागले पिंडां नूं जो देण है सो बाबा जी दे आपां देण नहीं दे सकदे। महापुरुषां दी जो अपार कृपा साडे सारे लागले पिंडां ते सो आपां सारे रल अरदास करिए संत महापुरुषों इस तरह चढ़दी कला और तंदुरुस्ती दे बल बख्शण जी। सरदार बलजीत सिंह जी ढिल्लों साहब सरपंच साहब, सुरजीत सिंह जी, सुखविंदर सिंह जी, सो सारी प्रबंधक। हाँ जी सेकंड प्राइज जी मलसियां